हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। जो दोस्त हमारे चैनल पे नए हों वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जो हमारा नया वीडियो हो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, आपका समय ज़्यादा ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये कोड स्टार नाम से सिरप है जो आपका 100 ml में आता है। ये आपकी खांसी की सिरप है जो सूखी खांसी में काम देता है। ये आपका जो है मैनकाइंड कंपनी का जो है ये सिरप जो डिस्कवर किए। आइए देख लेते हैं इसमें क्या क्या कंपोजिशन है। दोस्तों, कोडाइन फास्फेट इंडिया फार्मा के अकॉर्डिंग 10 mg है और क्लोरोफेनिमीन मेलमेट इंडियन फार्माकोटिया के अकॉर्डिंग 4 mg है आपका। दोस्तों, ये आपका बहुत ही अच्छा सिरप है दोस्तों, जो काफ़ी जल्दी कवर कर लेता है खांसी को और कठिन से कठिन खांसी को जल्दी ठीक कर देता है। दोस्तों, ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। और ये आपका देख लेते हैं क्या प्राइस है इसकी। ये दोस्तों आपका जो है 131 रुपये लगभग है कंपनी का रेट, जो आपको मार्केट में उचित दाम पे मिल जाएगा। अगर दोस्तों हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों।